ये आवाज़ देखो इसमें गियर में। अब देखो इसके गियर के नीचे ये साउंड है इस गियर में। अब हम इसको आपको जब इसका गियर उतारेंगे तो बताएंगे कि ये साउंड किस चीज़ की है। तो आज हमने ये जो कल गियर बॉक्स उतारा था उसको हमने 4x4 इसका हमने वो रखा है सामने, डिसमेंटल इसे अलग कर दिया है। ये इसका मेन गियर है, ये इसका मेन गियर है। इसके अंदर दिक्कत लग रही है क्योंकि इसमें तेल भी खराब था और अब हम इसको डिसमेंटल एक एक करके इसका पार्ट खोल के चेक करेंगे कि इसके अंदर क्या दिक्कत थी जिस वजह से ये आवाज़। दोस्तों हमने ये गियर अब डिसमेंटल कर चुके हैं, तो हमें इसके जो ये बेरिंग है ये सब गर्म हुए हैं और ये सब चेंज करने पड़ेंगे। जो ये आवाज़ थी मेन ये भी है, इसमें जो ये गियर ये वाला बेरिंग है ये ख़राब हो चुका है, बाकी गियर में ऐसा कुछ भी नहीं है। और ये देखो आपको मैं ये दिखाता हूँ, ये बेरिंग की ये कोने ख़राब हो चुकी हैं। ये देखो ये इसमें ये कट्स और डॉट्स पड़ गए हैं जिसकी वजह से ये बेरिंग नॉइस कर रहा है। ये 4th गियर की हमारी ये गरारी है, इसको 4th गियर के टॉप गियर भी बोलते हैं हम, और इसका ये बेरिंग ख़राब हो चुका है। ठीक है, तो ये हमारा ये वाला बेरिंग भी ख़राब है। तो दोस्तों आज हम इसका सामान अरेंज हो चुका है गियर का। अब देखो हमने इसकी साफ़ सफाई कर दी है और सारा सामान जो है बेरिंग बोरिंग हमने इसमें फिट कर दिया है। हम इसको अब इसको हम असेंबल करेंगे और फिर हम इसको इसमें गाड़ी में फिट करेंगे गियर बॉक्स को, फिर हम आपको बताएंगे आगे तब कोई दिक्कत नहीं। तो अब हमने ये पूरा गियर असेंबल कर दिया है, इसमें जो कमियां थी हमने वो फिटिंग कर दी है। अब देखते हैं अब इसको गाड़ी में चढ़ाएंगे फिर लगेगा पता कि प्रॉब्लम शॉर्ट आउट हुई है। दोस्तों आज हमने ये गाड़ी तैयार कर दी और इसका हमने जो है गियर पूरा असेंबल कर दिया है। तब हमने इसको वैसे ही टायरों पे रखा हुआ है खड़ी जैक लगा के, और अब हम इस गाड़ी को स्टार्ट करने जा रहे हैं। हम इस गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। हमने पूरी फिटिंग यहाँ देखो कर दी है गाड़ी की, और ये न्यूट्रल है और हम इसको दोस्तों अब हमने ये गाड़ी स्टार्ट कर दी है और अंदर की पूरी फिटिंग हो चुकी है। देखो गियर बहुत स्मूथली लग रहे हैं सारे, और अब हमने इसके यहाँ ये दूसरा भी डाल दिया है, तीसरे गियर में भी हमने डाल दिया है, कोई आवाज़ नहीं है। और ये कोई आवाज़ नहीं आ रही है। अब हम आपको बाहर दिखाएंगे और गाड़ी को ड्राइव मोड में डाल के रखेंगे। जो आवाज़ पहले आपको जो आवाज़ आपको पहले दिखाई दे रही थी अब वो गियर के अंदर कोई भी आवाज़ नहीं है, कोई भी आवाज़ नहीं है, स्मूथली और टायर आपके तो देखो अब हमने इसको ड्राइव मोड में डाला हुआ है और कोई आवाज़ नहीं आ रही है। अब हम इसके बाद इस गाड़ी की टेस्ट ड्राइव करेंगे और आपको बताएंगे कि चलने बाद भी ये गाड़ी की आवाज़ ठीक हुई है या नहीं। और हमने इसका 4x4 भी खोल के देखा, उसके भी कुछ बेरिंग हमने चेंज किए हैं। और मेन गियर में तो आपको पहले ही पता है कि जो भी हमने इसको डिसमेंटल करके तैयार किया है, और हम इसको टेस्ट ड्राइव पे जाएंगे और उसके बाद बताएंगे आप। दोस्तों हम इसका टेस्ट ड्राइव करने जा रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें और लाइक करें। मैं आपको अपना एक्सपीरियंस इन्हीं छोटी छोटी वीडियो के माध्यम से